नमस्कार, मैं रमेश बिजानिया मेरे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। मित्रों, आज मैं गर्भवती महिलाओं के लिए और प्रेग्नेंट औरतों के लिए और प्रेगनेंसी के दौरान अगर उनको ये समस्या हो जाती है तो कौन सी आयुर्वेदिक औषधि का सेवन करें, उनके लिए एक बहुत अच्छा आयुर्वेदिक रस आता है जिसका नाम है इंदुशेखर रस। ये इंदुशेखर रस गर्भवती महिलाओं के लिए एक रामबाण औषधि का काम करता है। जब भी गर्भवती महिलाओं को अगर बुखार हो जाए, जमर हो जाए, अगर खांसी की समस्या हो जाए, श्वास की समस्या हो जाए, सिर दर्द की समस्या हो जाए, रक्तातिसार की समस्या हो जाए, संघृणी से संबंधित कोई भी समस्या हो जाए, वमन से संबंधित कोई समस्या हो जाए, अग्नि मंद हो जाए, आलस्य की समस्या हो जाए, दुर्बलता या कमजोरी की समस्या हो जाए, या परदर रोग हो जाए, या हृदय रोग हो जाए, या स्नायु दुर्बलता हो जाए, यानी स्नायु तंत्र कमजोर हो जाए, और जैसे भ्रम की समस्या हो जाए, भय की समस्या हो जाए, आदि ऐसे विकार उत्पन्न हो जाए गर्भवती स्त्री या प्रेग्नेंट महिला को, तो आप इंदुशेखर रस का सेवन कर ले। आपके ये सारे विकार और ये सारी बीमारियां, ये सारे रोग जड़ से खत्म हो जाते हैं। ये इंदुशेखर रस आपके लिए रामबाण औषधि का काम करता है। ये आपके शरीर को पुष्टिकारक और शक्तिशाली बनाता है। आपके शरीर के अंदर के जितने भी ऑर्गन हैं उनको ये मजबूती प्रदान करता है। और इस रसायन से रस रक्ताधि, धातुवर्धक एवं यकृत और पलिया की क्रियाओं को सुचारू रूप से बिल्कुल सही कर देता है ये। और आपके जितने भी विषाक्त तत्व है, विकार तत्व है, उनके लिए ये विष नाशक का काम करता है, उनको बिल्कुल जड़ से खत्म कर देता है। और ये धातु शोधक भी होता है। आपके जितने भी बुखार से संबंधित कोई समस्या है उनको जड़ से खत्म कर देता है। और श्वास नाशक है। आपको अगर श्वास की समस्या हो जाए तो ये श्वास को खुलकर लिया देता है। जब भी आपको श्वास से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो इंदुशेखर रस का उपयोग कर ले। यह रस आपके लिए बहुत उत्तम गुणकारी औषधि का काम करता है। और इस इंदुशेखर को लेने से आपकी सारी बीमारियां जड़ से खत्म हो जाती है। और आपको कैसे लेना चाहिए, प्लीज कृपया करके आप एक बार आयुर्वेदिक डॉक्टर से जरूर संपर्क करें, किसी अच्छे वैद्य से संपर्क कर ले और उसी के अनुसार आप इस इंदुशेखर का रस का सेवन करें। लेकिन हमने आपको बता दिया है इंदुशेखर किन बीमारियों में, किन रोगों में काम आता है। तो इस इंदुशेखर को लेते समय आप जरूर आयुर्वेदिक वैद्य से संपर्क करें, अच्छे वैद्य से, फिर आप इसका सेवन करें। अगर ये हमारा वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।